क्या आप बार बार खांसी जुकाम से परेशान हैं? तो ट्राई कीजिए एक देसी तरीका जो तुरंत राहत देगा बिना किसी दवा के। आपको करना यह है, 1 चम्मच अदरक का रस लेना है, 1 चुटकी काली मिर्च लेनी है और 1 चम्मच शहद को एक गुनगुने गिलास के पानी में मिलाना है। इन तीनों को अच्छे से मिक्स करके सुबह खाली पेट सेवन कीजिए। अगर खांसी ज्यादा है तो दिन में 2 बार ले सकते हैं। यह बलगम को निकालता है, गले को साफ करता है और इम्यूनिटी को बढ़ाता है। ऐसे देसी आयुर्वेदिक उपायों के लिए चैनल लवकुश हेल्थ फार्मा को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर कीजिए उन दोस्तों को जिनकी इम्यूनिटी कमजोर है।